क्या आपकी खांसी बार बार लौटकर आती है, रात को नींद नहीं आती है या खांसी के साथ बलगम, जलन और गले में दर्द भी होता है? तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कफ यानी कि खांसी क्या होती है, इसके टाइप्स, कॉजेस, सिम्टम्स और एलोपैथिक ट्रीटमेंट के साथ साथ इसकी डोज भी। सुस्वागतम, मैं हूँ आपका अपना दोस्त मनोज फार्मासिस्ट। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। व्हाट इज कफ? डेफिनेशन ऑफ कफ। खांसी कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है जो हमारे रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट से डस्ट, मोकस या इरिटेंट सबस्टेंसेस को बाहर निकालने का काम करता है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इसके टाइप ऑफ कफ। खांसी कितने प्रकार की होती है? कफ को 3 तरह से क्लासिफाई किया जाता है। नंबर 1, ड्राई कफ, सूखी खांसी, बिना बलगम वाली खांसी। अक्सर ये वायरल इन्फेक्शन, थ्रोट इरिटेशन, स्मोकिंग या डस्ट एलर्जी से होती है। नंबर 2, प्रोटेक्टिव कफ यानी कि वेट कफ, बलगम वाली खांसी। इसमें मोकस या पैलिंग निकलता है। यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन या ब्रोंकाइटिस का संकेत हो सकता है। नंबर 3, क्रोनिक कफ यानी कि दीर्घकालिक खांसी जो 3 हफ्तों से ज्यादा रहती है। इसका कारण हो सकता है अस्थमा, टीबी, जीईआरडी, एसिड रिफ्लेक्स या स्मोकिंग। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके कॉजेस क्या हैं। नंबर 1, वायरल इन्फेक्शन जैसे कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजा। नंबर 2, बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे निमोनिया, ब्रोंकाइटिस। नंबर 3, स्मोकिंग या एयर पोल्यूशन का होना। नंबर 4, अस्थमा या सीओपीडी। नंबर 5, जीईआरडी, पेट से एसिड वापस आना। नंबर 6, पोस्ट नेजल ड्रॉप, नाक से बलगम का गले में गिरना। नंबर 7, टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस का होना। इनमें से दोस्तों कोई भी आपको कारण लगे तो तुरंत अपने डॉक्टर या फिजिशियन से संपर्क करें। फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं इसके सिम्टम्स की तरफ। लगातार खांसी आना, बलगम या सूखी खांसी आना, गले में खराश, जलन और छाती में दर्द का होना, सांस लेने में दिक्कत, बुखार और थकान का होना इन्फेक्शन के कारण भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, जानते हैं इस वीडियो का सबसे खास जरूरी भाग जिसे हम कहते हैं ट्रीटमेंट, एलोपैथिक ट्रीटमेंट विद डोज। तो फ्रेंड्स, कफ के इलाज में सबसे पहले जानना जरूरी होता है उसके कारण को। ड्राई और वेट कफ के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट है। आइए जानते हैं इसके ड्राई कफ का ट्रीटमेंट। नंबर 1, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन सिरप, वीनाडाइल डीआर, कोरेक्स डीएक्स, टस्क्यू डीएक्स। डोज 10 ml, दिन में 2 बार अडल्ट के लिए दे सकते हैं। साइड इफेक्ट में शामिल है नींद आना और हल्का चक्कर आना। नंबर 2, सीपीएम एंटी एलर्जिक, सीपीएम 4 mg टेबलेट, दिन में 2 बार दे सकते हैं। साइड इफेक्ट में शामिल है नींद आना, मुंह सूखना। फ्रेंड्स, अब जानते हैं पेट कफ के ट्रीटमेंट के बारे में यानी कि प्रोटेक्टिव कफ ट्रीटमेंट। पेट कफ प्रोटेक्टिव कफ ट्रीटमेंट। नंबर 1, एस्कोरिल ब्रो डीएक्स टस्क्यू एक्स। डोज 10 ml, दिन में 3 बार अडल्ट के लिए दे सकते हैं। साइड इफेक्ट में शामिल है हल्की घबराहट, दिल की धड़कन का तेज होना। नंबर 2, एक्सट्रीम इनहेलेशन यानी कि भाप लेना, बलगम को ढीला करता है। इफ इन्फेक्टेड इज सस्पेक्टेड, एंटीबायोटिक एमोक्सिलिन सीवी एसिड एजेंट में 625 mg, डोज 1 टेबलेट, दिन में 2 बार 5 दिनों तक ले सकते हैं। साइड इफेक्ट में शामिल है पेट में जलन, लूज मोशन का होना। इफ कफ ड्यू टू एसिड रिफ्लेक्स, पेंटाप्रोजोल 40 mg वंस डेली यानी कि खाली पेट दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके लाइफस्टाइल टिप्स के बारे में। नंबर 1, गुनगुना पानी पिएं। नंबर 2, स्मोकिंग और ठंडा पेयजल से बिल्कुल बचें। नंबर 3,
एक्सट्रीम इनहेलेशन करें, दिन में 2 से 3 बार। नंबर 4, कमरे में नमी बनाकर रखें। नंबर 5, बम सेलिन गार्गिल यानी कि गर्म पानी में नमक डालकर गरारा करें। नंबर 6, खांसी के दौरान ठंडी चीजें और स्मोकिंग, अल्कोहल बिल्कुल अवॉइड करें। फ्रेंड्स, कब हम अपने पेशेंट को डॉक्टर को दिखाएं? व्हेन टू सी ए डॉक्टर। अगर खांसी 3 हफ्तों से ज्यादा रहती है, खून आ रहा है खांसी में, वजन कम हो रहा है, रात में बार बार खांसी या सांस लेने में तकलीफ और दिक्कत हो रही है, तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो दोस्तों, खांसी मामूली लग सकती है, लेकिन सही समय पर इसका इलाज ना किया जाए तो यह बड़ी बीमारी का संकेत भी हो सकती है। अगर यह वीडियो आपके लिए मददगार लगी हो तो इस वीडियो को कम से कम एक दोस्त के साथ जरूर शेयर करें और लाइक करें, और ऐसे ही हेल्थ टिप्स वीडियो के लिए मनोज फार्मासिस्ट चैनल के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें।